और सुपना जो देखा उस सुपने जो ने ये दसिया कि सूरज और चंद्रमा और क्या तारिया ने प्रणाम किया जरा वचन पढ़ते हैं उत्पत्ति साहित्य अध्याय नौ वचन फिर उसने एक बहुत सपना देखा अतः अपने प्रावधान बस कि देखो में एक बहुत सुंदर बेटा हर देखो सूरज हर चल हर ग्यारह कार्य में मेरे पीछे मथा ने ध्यान देते सूर्य के तरह यूसुफ एक देखता है कि सूरज और चंद्रमा और ग्यारह तारे ने की बेटा जो के तो इधर तो तो जब से तेरा मचन पढ़ते हैं जब तेरा मचन की तरफ बोलती है ਸਾਇਰ ਯੂਸਰ ਕੋਲ ਹੈ ਕੀ ਤੇਰੇ ਪ੍ਰਾਸ਼ਕ ਨੂੰ ਭੇਟਾਂ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀ ਜਦ ਮੈਂ ਤੇਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸੂਰ ਕਰਦਾ ਤਾਂ ਕੋਤ ਨੇ ਹਮ ਤਾਂ ਇਹ ਹਜ 37 ਦਾ 13 ਵਚਨ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਹੋ ਨੋਂ ਨੋਂ ਤੋਂ 10 ਜਿਹੜਾ ਤੈਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਕੀ ਸਰਜੂਤ ਮੈਂ ਮੈਂ ਆ ਤੇਰੀ ਬਾਤਾਂ ਆ ਤੇਰੇ ਨਵਾ ਆ ਤੇਰੇ ਅਗਲੇ ਧਰਤੀ ਤੇ ਇੱਕ ਮੁਹਾ ਟੇਕਣ ਧਿਆਨ ਦੇ ਕੇ ਸੁਣਿਆ ਇਹ ਸੁਪਰੇ ਆਪ ਕੀ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਸੂਰਜ ਦੀ ਪਿਤਾ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਲਨਾ ਕੀਤੀ ਗਈ तेरी माँ का तेरे पर आते हैं जो के कि तू मत्था देखा के परनाम करा ले मेरे प्यारे ये समझना था, अच्छी तरह ऐसी आप तो समझिए कि यूसुफ ने सुपना देख लिया कि सूरज और चंद्रमा जेकर ऐसी इसको समझ लिए तो पिता ने सूरज के बराबर एक दर्जा दे लिया और मानो चंद्र

पिता परमेश्वर अनंत जीवन मिल चुका है सतारा पदना परमेश्वर साम जीवन, जीवन देता है ना सिर्फ जीवन दी देता है और सू शक्ति भी देना और लगता है भी समय समय से पूरी करता है इधर पिता की तुलना सूरज देना या सूरज की तुलना पिता देना पिता के बारे ज्यादातार लोगों की जी सोच वो ये कि पिता नो म करती है सोच यही होगी कि पिता नो ज़्यादा प्यार कर दे। दुनिया के लोग भी कहें बच्चे भी कहेंगे पर मैं दसना चाहता हाँ कि माँ प्यार है

पिता ने बारी जो गलत प्रचार किया जा रहा ना वो सही नहीं है प्यार पिता भी बच्चों को उतना ही करता या जितनी मां करती है फर्क की है मैं समझाने समय दसना है कि नारियल वर्गा को तो सख्त होता है ते पर नारियल सख्त जरूर होता है पर अकर की होता है अंबर वो पानी

बा घरे का संभाली है बाप बार फैसे लिया जो बाप घर मरता ना कई चार पांच लिफाफे हथ ये प्यार ही ना लिफाते हैं लिफाफे भर भर के जो है ना इन्हें प्यार भरिया तरह सुनना हम थोड़ा जहा अ जो सूरज की गर्मी थोड़ा जाए उदो जूर होगी आई जल सूरज की गर्मी ज्यादा पवे तो भज के किधर नी कह माव ठंडिया जलो ही पिता ने क्या लाओ अखा बताइया जब इस सकताई हुई सोती फड़ी या गर्मी शर्दी की थी फिर पाच के किधर ठंडी आ, आ रही है ना कुछ समझ आ रही है ये दोनों चाहिए जब सूरज की गर्मी भी जरूरी है ते ठंडा भी जरूरी है जे एक की मिलिया तो बच्चे था की होएगा नुकसान होएगा बच्चे साढे जिले गलत रास्ते पहन जाएंगे ये अपना जीवन बर्बाद कर रहे हैं दोनों दिस शिक्षा जरूरी है बाप डांटता जरूरी है गर्म शब्द जरूर बोलता है सजा भी देता है सरताई करता है लेकिन उच्चाभी चलता है बटवाना ना तक दिखा है देख जित तक मैं इना नहीं तू मेरे को आगे जा तू जिनी चीनी पढ़ने के कुछ बनना है कुछ बन के कुछ करना है अपने बाप का माता पिता परिवार का देश का परमेश्वर का नाम ऊंचा करना हालेलुया मां को तो हमेशा की चाहिए मेरी बात को मत देखो तो पूरे तो कभी की है जरूरी अगर तुम तो पनाना लगी सेकना ना लगे सूरजदा तो शरीर कमजोर ना जाएगा हड्डियां हाँ कमजोर हो जाएंगी शरीर मजबूत नहीं होएगा इसलिए बहुत सारे लोग मौसम साइकिल हो जाता है कहीं बीमार लग जाती है। क्यों क्योंकि सूरज दी तेज रोशनी भी जिंदगी आ जो सारे शरीर दे खून में धर्म करती है नाड़ नाड़ दे करती है बचाउंदी है ते तो बचा

अंतिम अध्याय सतारा वचन अपनी बेटी की ताड़ना कर तब उससे तुझे चैन मिलेगा और तेरा मन सुखी हो जाएगा जी अपने पुत्र को काट ये लिखा है आपने अपने पुत्र को अपने पुत्र को ये सोच दी करने के पहले कहने के अपने पुत्र को काट हां जी ताओ तेनु सुख देगा ते ओ तेनु ते की देगा सुख देगा सुख देगा अति ओ ते जाने का ना और तेरे दिल को ठंडा कर दे जब तू तो तो चंगा को कोई करे इसलिए तू तार सो सूरज की गर्मी का मतलब किया तार के लिए डरना चिढ़ना बच्चे भी की कहते बाप को कुछ नहीं कर बोलन दे थोड़ा जा दूर जाके मेरे मेरे कर के तो ये बच्चे बुड्ढे बुड्ढे तू आते रहते माकिया

इसलिए दोनों जरूरी है ऐसी सारे शरीर को माता पिता जेने सानु डांट दिया प्यार ना भी समझा दिया तो ये देखा जब बाप कोई चाचा करा तो मां कितनी चपली है ऐसे ना चपली की है चपली तो मां तो बच्चा चुका है नहीं मां हाँ एक बाप किधर चुका

सेवा करनी है आज्ञाकारी करनी है आदि का चयन और हम अभी इससे प्रकार है सदा स्वर्गीय पिता वो सदा स्वर्गीय पिता मां भी है ये साड़ी माँ भी है कभी कभी परमेश्वर साधु ताड़ता सजा देता है लेकिन माँ दी तरह कभी कभी की तरह प्यार भी माँ की तरह उसने दी तसल्ली